जब फैसला होना है गोली और बंदूक से और बुलडोज़र से, तो यूपी के अंदर में कोर्ट और कचहरी की ज़रूरत क्या है? वहाँ कानून और व्यवस्था की ज़रूरत क्या है? या तो देश का पैसा वो ख़राब कर रहे हैं, जो कोर्ट कचहरी पे पैसा खर्च हो रहा है, वकील पे, जज पे, कानून व्यवस्था पे पैसा खर्च हो रहा है देश का, तो वहाँ सबको हटा देनी चाहिए। न वहाँ कोर्ट की ज़रूरत है, न कचहरी की ज़रूरत है, न वकील की, न जज की, न पुलिस की। जब फैसला वहाँ होना है गोली और बुलडोज़र से, तो एक बात पूरे देश के लोगों को समझना पड़ेगा कि किस तरह से एक विशेष धर्म को टारगेट किया जा रहा है, किस तरह से शहाबुद्दीन को टारगेट किया और किस तरह से उसके इमेज को दिखाया इस देश की गोदी मीडिया ने, बिकी हुई मीडिया ने, दलाल मीडिया ने। इसको कीचड़ कहो, लीचर कहो, जिस तरह से भी कहो, इस देश की जो मीडिया किस तरह से काम कर रही है, कम है ये। तो पहले शहाबुद्दीन को टारगेट किया, उसके बाद मुख्तार अंसारी को टारगेट किया। ये समझना पड़ेगा कि किस तरह से, जैसे भी यूपी के अंदर में जो ताकतवर नेता थे, मुसलमान थे, उसको कैसे एक एक करके टारगेट कर रहे हैं। उसके बाद अतीक अहमद के इमेज को किस तरह से दिखाया, किस तरीके से उनके बेटा अशरफ का मर्डर किया। उसके बाद किस तरह से एक प्लानिंग करके ये जो दिखा रही है मीडिया कि उनके पास महंगे हथियार कैसे आ गए, वो अपना नाम करने के लिए उनको मर्डर किया। ये मर्डर किया नहीं, ये पूरी साजिश एक प्लानिंग के तहत किया गया है। क्योंकि सदन के अंदर में पहले बात होती है और वहाँ पे चीख चीख के बोलते हैं मुख्यमंत्री कि जो भी हम माफिया है उसको हम मिट्टी में मिला देंगे। तो मिट्टी में सिर्फ मुसलमान को ही मिलाने के लिए आए हो? तुम मुख्यमंत्री हो या एक दबंग हो, ये बदमाश हो या गुंडे हो? ये भाषा गुंडे और बदमाश की होती है। कुलदीप सिंह साइगल क्या तुम्हारे रिश्तेदार हैं? सोनू और मोनू सिंह क्या आपके रिश्तेदार हैं? ऐसे ना जाने 100 से ज़्यादा माफिया है पूरे जो यूपी के अंदर में, क्या वो आपके रिश्तेदार है? उसको मिट्टी में कम मिलाओगे? तुम देश चलाने के लिए आपको देश की जनता ने वोट दिया है, या तुम धर्म जाति का ठेका लेके बैठे हो? इस देश के लोगों को समझना पड़ेगा जिस तरह से ये काम कर रही है सरकार, और पूरे वर्ल्ड में हमारे देश की बुराई हो रही है, थू हो रही है। ये समझना पड़ेगा जिस तरह से ये काम कर रहे हैं, एक ना एक दिन हमारे देश के हिंदू भाइयों को भी समझना पड़ेगा कि जो ये नफ़रत का बीज बो रहा है, ये आपके बच्चों को ही काटना का पड़ेगा। ये अगर आप लोग चाहते हैं कि देश में एक नया बदलाव आए, एक नई सोच आए, तो इस तरह से जो मानववादी लोग हैं, जिस मानववादी सोच है, इन लोगों को बाइकआउट करना पड़ेगा। अगर आप लोग बाइकआउट नहीं करें तो जो नफ़रत का बीज आज आप लोग बो रहे हैं, यही आपके बच्चों को काटना पड़ेगा। कि किस तरह से इस देश के अंदर में एक एक करके जो है ना, धर्म के नाम पे टारगेट किया जा रहा है और उसको मारा जा रहा है, और उनके इमेज को किस तरह से दिखाया जा रहा है। ये सब साजिश के तहत किया जा रहा है। इस देश के लोगों को समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर आने वाला कल आपके आने वाले बच्चों का बेहतर भविष्य चाहते हो तो, क्योंकि ये धर्म जाति में आपको उलझा के रखेंगे और आपके बच्चों के लिए कुछ करेगा नहीं। आज देख लो कितनी बेरोज़गारी है, कितनी महंगाई है। यहाँ बच्चे जो है ना, अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद नौकरी के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। जो लोग पहले से काम कर रहे थे उन लोगों की नौकरी ख़त्म हो गई है। आप कहीं भी जा कर के देख लो, नौकरी रहेगी नहीं। इस तरह से बेरोज़गारी बढ़ी हुई है, किस तरह से महंगाई बढ़ी हुई है, पर सरकार इसके लिए कोई बात करने को तैयार नहीं है। सिर्फ धर्म जाति के अंदर में लोगों को उलझा के रखा है। इस देश के लोगों को समझना पड़ेगा, और किस तरह से एक धर्म का नफ़रत फैलाने के लिए हमेशा ये कोशिश करती है सरकार। इस देश के लोगों को समझने की ज़रूरत है। अगर आज आप लोग नहीं समझे तो समझो कि आने वाले टाइम के अंदर में फिर आपको सुधरने और समझने का मौका नहीं देगी सरकार। इसका सिर्फ एक ही मकसद है कि किसी तरीके से धर्म जाति में लोगों को उलझा के रखे और हमारी कुर्सी बनी रहे। उसको कोई ये फ़र्क नहीं पड़ता है
कि हमारे देश का कितना नुकसान हो रहा है, हमारे देश का किस तरह से स्वास्थ्य कर रहा है, हमारे देश का किस तरह से जो है ना नुकसान हो रहा है, ये इसको समझने और सोचने की इसको कोई फ़िक्र नहीं है। सिर्फ इसको कुर्सी की ज़रूरत है। कुर्सी के लिए चाहे हिंदू मुसलमान करे या कुछ भी करे, ये सब करता आ रहा है सरकार। आप लोगों को समझना पड़ेगा इस देश को, अगर हम लोग सही बना के रखना चाहेंगे। किस तरह से हमारे देश का इमेज पूरे वर्ल्ड में ख़राब हो रहा है, थू थू हो रही है। जो भाईचारा का मिसाल था, जो दुनिया इसकी तारीफ़ करती थी, किस तरह से यहाँ हर जाति धर्म के लोग मिलजुल के रह रहे हैं, मगर ये धर्म की राजनीति करने वालों ने सबके दिलों में एक नफ़रत पैदा कर दिया है। ये चीज़ आपके बच्चों को जो है ना भुगतना पड़ेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारे देश का माहौल अच्छा रहे, तो ऐसे लोगों को बाइकआउट करना पड़ेगा आपको। और ख़ास तौर पे इस देश की जो है दलाल मीडिया, बिकी मीडिया, लीचर मीडिया, कीचड़ मीडिया, इस मीडिया का भी बाइकआउट करना पड़ेगा, जिस तरह से ये अपना घर चला रहे हैं और सरकार की दलाली कर रहे हैं। क्योंकि हमारे देश का विपक्ष भी कमज़ोर है, जो इस कीचड़ और लीचड़ और दलाल मीडिया को उसकी सही औकात नहीं दिखा पा रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, ताकि आपके लिए कुछ नई वीडियो, नई बेहतर नया मैसेज हम आपके लिए लेके आ सकें। नमस्कार, धन्यवाद, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल।